हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू सरकारी नौकरी जा राधे कृष्णा। नमस्कार साथियों, कैसे आप सभी। तो देखिए, कल देर रात को CSIR का रिजल्ट और जारी कर दिया गया है। JSA एंड जूनियर स्टेनोग्राफर का आपका रिजल्ट है वो जारी कर दिया गया है। यदि आपने अभी तक अपना रिजल्ट नहीं देखा तो लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहां से आप बता सकते हो क्या कट ऑफ रही है, आपका रो मार्क्स एंड नॉर्मलाइजेशन मार्क्स कितने रहे, क्या आप क्वालिफाई हो या नहीं। तो अब आज बात करते हैं स्किल टेस्ट की। तो देखिए, 2 जुलाई से 4 जुलाई तक आपका स्किल टेस्ट रहेगा। कितनी स्पीड होनी चाहिए आपकी इंग्लिश और हिंदी की टाइपिंग की, क्या आपका फॉर्मूला रहेगा टाइपिंग टेस्ट का, बैक स्पेस यूज है या नहीं। कंप्लीट डिटेल्स के लिए इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें। और यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो। ये बात करते हैं CSIR टाइपिंग की। कितनी आपकी स्पीड होनी चाहिए, कितनी आपकी मिस्टेक्स है वो अलाउड है, और क्या आपका फॉर्मूला रहेगा टाइपिंग स्पीड निकालने का। तो देखिए, सबसे पहले बैक स्पेस इसमें यूज नहीं है। CSIR की जो आपकी टाइपिंग है उसमें बैक स्पेस आप यूज नहीं कर सकते, बैक स्पेस आपका यूज नहीं रहेगा। 2 जुलाई से 4 जुलाई आपकी टाइपिंग स्किल टेस्ट रहेगा आपका। टाइपिंग स्पीड की बात करें तो आपकी कितनी टाइपिंग स्पीड होनी चाहिए। तो देखिए, इंग्लिश की बात करें 35 वर्ड पर मिनट रहेगी। इंग्लिश हिंदी की रहेगी आपकी 30 वर्ड पर मिनट। ये आपकी टाइपिंग स्पीड है। कितनी परसेंट आपकी मिस्टेक्स है वो अलाउड है, इग्नोर की जाएगी। तो देखिए, 5% मिस्टेक्स है वो आपकी इग्नोर की जाएगी। जनरल कैटेगरी, OBC, SC, OH एंड आपका VH, इन कैंडिडेट्स की टाइपिंग स्पीड की जो आपकी 5% मिस्टेक्स है वो इग्नोर की जाएगी। 7% मिस्टेक्स आपकी ST कैटेगरी, HH एंड एक्स सर्विसमैन कैंडिडेट्स की जो इग्नोर की जाएगी। 10 मिनट का ये आपकी टाइपिंग टेस्ट रहेगा आपका। फॉर्मूला क्या रहेगा, किस प्रकार से आपकी टाइपिंग स्पीड वो निकाली जाएगी। तो देखिए, देखते हैं एग्जांपल से। फॉर एग्जांपल, आप टोटल स्ट्रोक्स टाइप करते हो 1600, तो टोटल वर्ड कितने हो जाते हैं आपके। तो देखिए, टोटल वर्ड्स आपके हो जाते हैं 1600 डिवाइड बाई 5, 320 वर्ड्स आप टाइप कर देते हो। मिस्टेक्स, फॉर एग्जांपल आपकी मिस्टेक्स है 19 हो जाती है, आप 19 मिस्टेक्स कर देते हो। 5% आपकी मिस्टेक्स है वो इग्नोर है। 320 का 5% निकाल लीजिए आप, 16 आ गया आपका। तो टोटल मिस्टेक्स कितनी मानी जाएगी आपकी, कितनी मिस्टेक्स है वो आपकी मानी जाएगी टोटल। 19 में से 16 माइनस कर दिए, 3 आपकी टोटल मिस्टेक्स है। अब टाइपिंग स्पीड की बात करें कैसे निकाली जाएगी। तो देखिए, नंबर ऑफ वर्ड्स, कितने आप नंबर ऑफ वर्ड्स टाइप करते हो 10 मिनट में, माइनस आपकी नंबर ऑफ मिस्टेक्स। तो देखिए, आपने 320 वर्ड टाइप किए 10 मिनट में, 3 आपकी गलती है, मिस्टेक है। तो देखिए, आपकी टाइपिंग स्पीड हो जाती है 32 माइनस 3, 29 वर्ड पर मिनट। ये आपकी हो जाएगी टाइपिंग स्पीड। इस प्रकार से आपकी टाइपिंग स्पीड निकाली जाएगी। बैक स्पेस आप यूज नहीं कर सकते हो। तो ये एक इन्फॉर्मेशन थी जो आपसे शेयर करनी थी। किस